तो पापा जब आप मंदिर जाते हो तब आप घंटी क्यों बजाते हो? देखो, मंदिर में जाते हैं या फिर मैं घर में भी पूजा करता हूँ तो घंटी इसलिए बजाता हूँ कि घंटी बजाने के बाद पूरे एटमॉस्फेयर में क्या हो जाता है कि पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाता है। तो साइंटिफिकली भी ये प्रूव हुआ है कि घंटी बजाने के बाद एक 350 मेगाहर्ट्ज की एक फ्रीक्वेंसी क्रिएट होती है जो पूरे मंदिर या पूरे एटमॉस्फेयर को क्या कहते हैं कि पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करती है। और ये साइंटिफिकली भी प्रूव हुआ है कि मंदिर में या फिर घर में घंटी बजाने के बाद हमारी बॉडी के अंदर जो 7 चक्र है वो थोड़ी मिनट को लिए क्या हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं।